I'd like to invite Dr. Gaffer to give her introductory remarks and also set the stage for the discussion. Mrs. Abda Inamdar, Dr. Shahna Sheikh, Mrs. Kamala Subramaniam, Dr. Parvez Masu, some other friends who are here. So Dr. Hamid Qazi, and other so many known faces. I would like to thank one and all. Because of my one mail, everybody has come. And I'm happy if there will be the participation of all, like Mr. Kulkarni said, like we can make some appropriate, if we are spending one day over here, we should come up with some documentation so that we can submit it to the central government and we can send our representation. So what should be done at the grassroots level where the, actually the people are working? So that is very necessary. We need to discuss about that. So thank you, Mr. Kulkarni, for the for organizing this program with the collaboration. So because it's like very few people are there who can really talk about the minority, and especially the girls. Girls are within the minority itself, if she belongs to any community. Because that's very encouraging, and every time, whenever through mail or through phone or anywhere in public he talks about the weaker section of the society. He raises voice that is very and appreciable to you. So let me congratulate you, and let me also pray to God for your the health and all that, so that you can represent us very properly. So the people who has come from different part of Maharashtra, so I would like to thank them. One of our brother from Ratnagiri, and he has come and he's running their girls' school. And we have regional director of IGNO, Dr. Parvez Masood. He has been very kind to us when he was in Delhi. He traveled with us to, there was one girls' regional conference. He was with us in Northeast, in Guwahati, we organized. And let me talk about like our girls' committee. So Mrs. Abda Inamdar is one of the members since very long. So she was the first who initiated for the regional conference in West itself, that was in Mumbai. And our sister, Qazi, she is, Najma Qazi is there. In her school, we had a regional conference where we have people from Goa and Gujarat, Maharashtra, and Rajasthan. So we had a lot of people there, and there we made one documentation, and that was a part of my report, which I finally submitted to the government in 2012. There are we have organized more than 300 conference and workshop all over country, and seven regional conference. Among one first we initiated from Mrs. Abda Inamdar. So we have given more than 30 recommendations, and few has been incorporated in, you know, the schemes and plans. And let us hope that we can come up with the other things so that we can be able to get the benefit from the government schemes. So today's topic is implementation of best practices model for the improvement of Muslim girls' education. Let me share with you, because I have been to all section of the people throughout the country. So there are very nice schools, the big schools, there are very small schools, and there are very individual efforts like Ashraf Uncle is doing. Some people have been doing, because they don't have the resource, they are bound to. I have seen in Mathia Bruj in West Bengal, it's in Kolkata, it's only 2 kilometers away from Victoria Palace. I have seen the place which is indulged with the child labor. So there I have seen, because there are some ladies who has been 10th pass or 12th pass, the tuition that students are coming, especially the girls, in the jugi jopdi, they don't have the proper house even. They are involved with, they have been involved with small jobs,
and they are not getting any kind of a proper education. So I met one lady, she said me that they are coming to, after I finished my homework, all my things and all that, then they came and I give them the English and the math and other tuition classes. So I said, why you are not going to send them to the proper school? They said, hamare paas paisa nahi hai. We don't have money. So hamare ko dene ke liye kuch nahi hota hai. So I utilize my time. So agar hamare paas paise nahi hai, lekin as an individual, we can contribute. Kyunki it's not every time necessary that we should have the big buildings. I have seen the big schools where there is no quality education at all, that is missing over there. So, but there should be the zeal within. We have to do something. Like, I have seen my non-Muslim friends, so lot of my, I have met them, they are heading the Muslim minority girls' education. Among one is the Kamala Balasubramaniam. She is from Bhiwandi, na? Bhiwandi. There's the oldest college established by the group of people. It's not like you don't find the trust in the society there. And she's also working for the cause. I have seen number of girls because they basically belong from the artisans. They are doing very small kind of work. And they have provided such kind of an institution. And the teacher and the who is the principal, she is playing a vital role for those girls and motivating them. That's to be needed. So every individual, whether he is a philanthropist, he's a teacher, he's a principal, he's a social worker, you need to play the vital role for empowering girls through education. Because if we are talking about the very prosperous India, so we can't be, we are not able to ignore the large number of population, which is a half population of India. So unko hum ignore karke aage ki daud nahi laga sakte hain. So abhi, I was in one of the TV talk, Hamare Masal in ETV. There was one interview from, you know, the ETV Swachh Bharat, jo cleanliness ka abhi second ko ho raha hai. I said, I have seen in Gujarat, do teen gaon, ek gaon dekha humne, wo itna saaf sutra hai, aur wahan madrasse mein hum gaye, aur school mein chote chote bache the, to hume laga ki ye itna khubsurat wahan pe jo bagicha tha, garden tha, to we asked the head of that institution ki ye bache phool nahi todte hain kya, to kaha ki unko hum maar peet nahi karte hain, hum unko sikhate hain ki iske benefits kya hai, iski khubsurti kya hai, to pyar se, aur ye bhi isi culture mein develop ho rahe hain. So is tarike se hum jis cheez aur I really share their one thing ki agar aapko next 10 years ke baad dekhna hai ki jo khwab abhi dekh rahe hain, we have to start it from school, and that too we have to focus on mother. Aap dekh lijiye, one of my friend, I went to her house, uska ek beta hai, to wo agar kuch bhi niche jaise hota hai to wo saaf karke utha deta hai, to usko ek bari father ne tok liya. तो उसने कहा ये जो माँ करती है ये भी यही करता है. मैंने कहा माँ इज द रोल मॉडल टू दिस बॉय एज वेल एज अ गर्ल. तो घर से ही वो लोग सीखते हैं, तो जो गर्ल है उसको कितना हमें एजुकेशनली एम्पावर करना है, दैट्स टू बी नीडेड, और वो है. और जो लोग इस चीज़ को मदद करते हैं, इस चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं, इस चीज़ को आगे बढ़ा रहे हैं, तो उनका रुतबा कितना बड़ा हो सकता है. एवरीबडी इज़ टुगेदर हेयर. सो हम आप लोगों के ज़रिए, क्योंकि मैं ज़्यादा लंबा कुछ नहीं बोलूँगी, बिकॉज आई एम द पार्ट ऑफ यू. सो हम लोग आज इसलिए जमा हुए हैं, एक अशरफ अंकल जिन्होंने इतना बड़ा काम जो कर रहे हैं, हमें इस मॉडल को, ऐसे इंसान को, हमें इंस्पायरेशन इनसे लेके, वी हैव टू मूव अहेड, एंड अदर पीपल विल ऑल्सो लर्न थ्रू हिम कि कैसे आप लोग नए इस चैलेंज के साथ. इट्स नॉट वेरी इजी. अगर ये मोहल्ले में जाते होंगे, आई नो देर आर सो मेनी सोशल टाइबोज, देर इज लॉट ऑफ रिलेक्टेंट पीपल, दोज हु आर नॉट अलाउइंग एट टाइम्स, तो ये कितना बड़ा एक चैलेंज है खुद से कि किस तरह इसको ले रहे हैं. लेकिन इसी तरह हमें ये इससे इंस्पायर करना चाहिए कि अगर वी आर गेटिंग लॉट मेनी डिफिकल्टीज टू एस्टैब्लिश द स्कूल इज नॉट दैट इज़ वेरी सिंपल जॉब, लेकिन उसके बाद जो हमें उसको सस्टेन करने के लिए, देयर आर सो मेनी थिंग्स टू सस्टेन. एक तो लोकल लोग बहुत तंग करते हैं, दूसरा ये होता है कि गवर्नमेंट से कुछ चीज़ें हमें परफेक्ट नहीं मिलती हैं, जैसे
कुछ कॉपरेशन मिलता है, लेकिन हमें भी गवर्नमेंट के द्वारा जो भी गाइडलाइन है उसको फॉलो करके उसको हमें आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन गवर्नमेंट से भी हम अपील कर रहे हैं कि अगर किसी हालात के वजह से मेट्रोज में दे डोंट हैव द स्पेस एंड दे डोंट हैव लॉट मेनी थिंग्स एज वी हैव अवेलेबल इन द रूरल एरिया, उसके लिए जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है थोड़ा सा हम उनको रिक्वेस्ट कर रहे हैं उसमें ज़रा सा वो उसमें रिलैक्सेशन करें ताकि वो लोग अपने इस चीज़ को आगे बढ़ा सकें। दैट इज़ फ्रॉम माई साइड बिकॉज आई हैव बीन टू सो मेनी स्लम एरियाज थ्रू द इकरा। आप प्रिंसिपल भी आई हैं कुछ वहाँ के, उसके दौरान वो लोग आए हैं रिप्रेजेंटेटिव्स। इकरा एक चेन ऑफ स्कूल्स है जो कि बहुत ही बड़े बड़े स्लम एरियाज में से दारावी और आपका बाइकला बहुत सारे ऐसे एरियाज में चला रहे हैं एंड दे आर रनिंग इट विद द स्पेशल करिकुलम विद द गुड टीचर्स विद द क्वालिटी एजुकेशन। बट व्हाट इज़ मिसिंग देयर, वो हमारे पास रोते रोते आए कहा कि हमारे को एफिलेशन नहीं मिल रहा है, जब तक एफिलेशन मिलेगा तक कमीशन माइनॉरिटी स्टेटस नहीं देगा। सो देन वी फाउंड द वे कि हम जो बच्चे सिक्स्थ के बाद एडमिशन लें, बच्चियाँ खासतौर बिकॉज द पेरेंट्स आर वेरी मच कंफर्टेबल अगर उनका बच्ची जो खासतौर है वो नियर बाय उसकी एजुकेशन मिले। सो पेरेंट्स आर वेरी मच बिकॉज आई हैव सीन इन दिल्ली वन एरिया इज देयर विच इज़ वेरी स्मॉल एरिया फुली कंसनट्रेटेड मुस्लिम एरिया जाकिर नगर बटला हाउस आपने सबको पता होगी। तो वहाँ एक स्कूल है जहाँ उनका एट्थ तक है, एट्थ के बाद लड़कियाँ नहीं पढ़ती हैं। तो आई फाउंड कि मैंने बोला क्या बात है, कहाँ हमारे को एफिलेशन, देन वी ट्राइड वेरी हार्ड कि उसको हम अपग्रेड करें अप टू ट्वेल्थ, एटलीस्ट ट्वेल्थ तक तो बच्ची पढ़े। को पेरेंट्स वेदर दे हैव द मनी, दे डोंट हैव द मनी, दे आर नॉट सेंडिंग देयर गर्ल्स फॉर, मतलब एक लेन से आगे उनको निकलना है नहीं भेजते हैं, इवन रिक्शा ड्राइव इज दैट, तो दे आर वेरी रिलक्टेंट। इवन इन जामिया मस्जिद आई हैव सीन दैट इज़ वन ऑफ द एरिया ऑफ दिल्ली, तो वहाँ पर भी वो लोग इवन दे हैव द मनी वो उनको नहीं भेज रहे हैं। कुछ एरिया जहाँ पे जैसे सिलमपुर है, संगम विहार है दिल्ली में, तो मैं इसलिए वहाँ पे दे हैव द पावर्टी और स्कूल्स अवेलेबल नहीं हैं। सो देयर आर द फ्यू रीजंस के हर एक जगह हर एक ही रीज़न नहीं है। इसी तरह आई होप कि महाराष्ट्र में भी इसी तरह का मेट्रो सिटी है एंड हर एक को अपनी अपनी परेशानियाँ होंगी कि वो किस तरह उन स्कूलों को रन करें। एक्चुअली देयर आर सो मेनी चैलेंजेस, तो उसको हमने फॉर्म में एक क्वेश्चनर पेपर सर्कुलेट किया है बिकॉज हर एक नहीं बोल पाएगा, उसमें आप लिख के ताकि देखिए हमारे प्लानिंग कमीशन जो है जो स्कीम्स बनाता है वो खुद से नहीं बनाते हैं, दे ऑल्सो अप्रोच टू द एन जी ओज के जरिए ही वो सब पॉलिसी वगैरह बनता है। इसलिए हमें भी उसके जरिए जो भी चीज़ें हम उसको फॉर्मुलेट करें और दैट विल कम थ्रू स्कीम उसको हम आगे बढ़ा सकते हैं। तो मैं अब अपने इस प्रोग्राम को थोड़ा सा जो मेरा एड्रेस है मैं बीच में बोलती रहूँगी। एक दूसरी एक मेरी किताब है जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन चला रहे हैं स्पेशली द गर्ल्स और गर्ल्स के लिए काम कर रहे हैं। आई हैव डिज़ाइंड वन जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीमें हैं, दिस इज़ वन ऑफ द बुक, जैसे कैसे एस्टैब्लिश करना है, सेल्फ हेल्प ग्रुप कैसे करना है, ओपन स्कूलिंग में कैसे जाना है, ओरिएंटेशन फॉर टीचर्स कैसे हैं, देयर आर सो मेनी थिंग्स कि जो इसमें CBSE स्कूल कैसे आपको एस्टैब्लिश करना है, हाउ टू ओपन द वोकेशनल स्कूल थ्रू NCTV, एवरीथिंग नॉर्म्स एंड फॉर्मेट एवरीथिंग इज़ देयर। इफ़ समबडी इज़ इंटरेस्टेड वो फॉर्म में लिखे, आई विल सेंड देम थ्रू कोरियर और समथिंग, वो मुझे लिख ले। दूसरा है कि हमने आमतौर काफ़ी सारे हमारे कमीशन ने काम किया है जिसमें रोल ऑफ NCMEI स्ट्रेंथनिंग द माइनॉरिटी एजुकेशनल प्रोफाइल इन इंडिया, हमने किस तरह लीगल और बाकी चीज़ें जो स्कीम्स और इस तरीके से हमारे टीम थे कोऑर्डिनेटर्स थे हमने किस तरह उनको मदद किया है। और इसमें दूसरा सबसे बड़ी चीज़ है जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस है उनको खासकर लड़कियों के लिए, यहाँ पे मैक्सिमम पार्टिसिपेशन है जो लड़कियों के स्कूल चलाते हैं, तो आप किस तरह माइनॉरिटी स्टेटस ले सकते हैं नेशनल कमीशन से, देयर इज़ अ फॉर्मेट, एफिडेविट कैसा है, उसके साथ क्या क्या सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है, कौन सा कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है स्टेट्स में यू हैव टू अप्लाई, और कौन से लैंडमार्क जजमेंट्स है जो कि कमीशन ने डिक्लेयर किया है, एंड यू विल ऑल्सो एक्सरसाइज योर आर्टिकल 30 जो कॉन्स्टिट्यूशन का है। और इसमें दूसरी बात है कि RT का जो है, RT पे काफ़ी डिबेट्स आ रहे हैं, वो पूरा हमने उसमें जजमेंट लिखा है कि माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो सुप्रीम कोर्ट से 6 मई को आया है फाइनल, उसमें कैसे एग्जेम्प्ट है RT के दौरान,
minority institution. These are the legal things you might be facing. So, आप इस book के लिए भी कुछ books मेरे साथ हैं, जो जो first come first serve में जिसको दे सकते हैं, उसको दे देंगे. Then अब मैं दावत देना चाह रही हूँ डॉक्टर शहनाज शेख से कि आप अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें. तो विल स्टार्ट फॉर द डिस्कशन. उसके बाद जो जो अपने जगहों पे काम कर रहे हैं, चाहे वो एलिमेंट्री है, प्री नर्सरी है, इवन वी शुड आल्सो फोकस फॉर इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट एजुकेशन. मैंने और मिसेज आबदा इनाम नर ने बहुत कोशिश की एंड ये हमेशा मुझे बताती है कि ICD का जो प्रोग्राम है प्री प्राइमरी का, वो अच्छी तरह इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है. उसमें क्या है, शी इज़ ऑल्सो द मेम्बर, शी विल शेयर कि उसको कैसे हम, क्योंकि बॉम्बे जैसे जगह महाराष्ट्र में हम प्री प्राइमरी का 6th ईयर तक हम बच्चों को कैसे ICDS थ्रू वो एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हैं, और उसके बाद हम जो बाकी चीज़ें हैं वो लोग प्राइमरी एजुकेशन में भी लोग काम कर रहे हैं, हायर एजुकेशन में भी हैं, क्या क्या चैलेंज हैं. तो हम सबों को फिर दो दो तीन तीन मिनट का वक्त दे देंगे सो दैट वी कैन कंपाइल दैट इन आवर रिपोर्ट. सो आई विश द बेस्ट फॉर दिस कॉन्फ्रेंस टूडे. लेट अस होप वी विल कम अप विद द बेस्ट डॉक्यूमेंट. और दूसरी मेरी एक किताब है जो कि आप लोग जो लड़कियों के लिए काम कर रहे हैं, दैट इज़ कॉन्स्टिट्यूशनल राइट ऑफ वीमेन इन इंडिया एंड इस्लामिक राइट ऑफ वीमेन. क्योंकि एवरी टाइम हमारे को सिक्योरिटी की प्रॉब्लम होती है, कहीं पे इस्लाम को लाया जाता है, दैट इज़ अ कल्चर. सो वी नीड, इसमें क्वेश्चन आंसर टाइप है, वी नीड टू जनरेट दिस अवेयरनेस हाउ द गर्ल कैन प्रोटेक्ट हर सेल्फ. वो जो डे टू डे लाइफ में जा रही हैं, काम कर रही हैं, दिस बुक विल बी वेरी यूजफुल. आई हैव फ्यू कॉपीज मैंने जो लाई है, बाकी होगी अगर कोई चाहता है, क्योंकि ये लोग काफ़ी सारे लोग स्कूल्स में इसको ले रहे हैं. अभी मेरे चेन्नई में दे हैव ऑर्डर 2000 बुक्स और मैंने 100 लिया भी था. तो व्हेन दे सॉ दिस तो दे अप्रोच मी कि हम इन्हीं चीज़ों पे काम कर रहे हैं, कि बड़ी किताबें नहीं लॉ पढ़ सकती हैं, वो अलग शरिया लॉ. तो हमने कोशिश किया जो वर्किंग है घर में, एटलीस्ट शी कैन प्रोटेक्ट. कभी उसको कहते हैं कि आपको हिंदुस्तान का कानून नहीं फॉलो करना है, बींग द सिटीजन ऑफ इंडिया हमें करना चाहिए. कभी उसको ये कहा जाता है आपको इस्लामिक नहीं है वहाँ पे वो कंजर्वेटिव सोच है. नो, वी हैव इक्वल राइट्स फ्रॉम आवर इस्लाम ऑल्सो. तो उसको बराबर का दर्जा है, उसको भी देखना चाहिए कि कोई, जब हम पढ़े तब वी कैन कम टू नो कि हर चीज़ यूनिफॉर्मिटी के साथ है, और उस चीज़ को कैसे हम एक्सरसाइज करें, वी कैन गो अहेड.